नौ नवंबर को पाकिस्तानी अदालत अज़मी ने पाकिस्तान के सबसे बड़े मीडिया ग्रुप जियो के मालिक रहमान को चौंतीस साल पुराने एक मामले में दस महीने की क़ैद के बाद ज़मानत दी उन्हें मुल्क की बेब तंजीम कौमी मुहासबा ब्यूरो ने गिरफ्तार किया था ये तो रही बात हुकूमत की जानब से जाबिराना कार्रवाई की इसके अलावा पाकिस्तान में कई ऐसे ग्रोह व तंजीमें और इलाकई ताकतें हैं जो सहाफ़ियों की नापसंदीदा रिपोर्ट और ख़बरों की बिना पर उनके पीछे पड़ जाती हैं और उन पर जानलेवा हमले तक कर देते हैं यहाँ तक कि कई सहाफ़ियों को दर्दनाक मौत भी दे चुके हैं इस फहरिस्त में पाकिस्तान के मरूफ़ सहावी मतियल्ला जान जिन्हें पिछले साल जुलाई में इस्लामाबाद से अगवा कर लिया गया था और उन्हें मजीद तकलीफ देने के बाद इस बिना पर रिहा किया गया कि वह सबक सीख चुके हैं इसके अलावा सहाफ़ी और कलमकार गुल बुखारी को भी कुछ घंटे के लिए अगवा किया जा चुका है सहाफ़ी गुल बुखारी के के ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने बरतानवी हुकूमत से भी शिकायत की कि वह उनकी सरजमीन से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बदअनवान हरकत को अंजाम देते हैं वही पाकिस्तान के आला सहावी हामिद मीर जिनका शो कैपिटल टॉप बहुत मरूफ है उन पर भी कराची की सड़क पर खुलेआम हमला किया जा चुका है जिसमें उन्हें छः गोलियाँ लगी थी मजद हादसा में से बयान चंद वाक से अंदाजा लग गया होगा कि पाकिस्तान में सहाफत करना कितना मुश्किल है जिसमें हुकूमत और गैर हुकूमती ताकतों सहाफ़ियों को डराते धमकाते हैं यही वजह है कि पाकिस्तान दुनिया में प्रेस की आज़ादी की फहरिस्त में एक मुल्कों में एक नंबर पर है